सोचिए, मरने के बाद ना आग, ना मिट्टी, ना पानी, सिर्फ खुला आसमान। हजारों साल पहले पर्सिया में ज़ोरोआस्ट्रियन लोग मानते थे कि मुर्दा शरीर सबसे बड़ा अपवित्र होता है। इसलिए वो लाश को ना जलाते थे, ना दफनाते थे। वो उसे ले जाते थे एक ऊंची गोल इमारत पर, जिसे कहते थे टावर ऑफ साइलेंस। वहां लाश को खुला छोड़ दिया जाता था ताकि गिद्ध और पक्षी शरीर को खा जाएं। उनका मानना था आग और जमीन पवित्र है, उन्हें लाश से गंदा नहीं किया जा सकता। जब सिर्फ हड्डियां बच जाती, उन्हें एक गहरे कुएं में डाल दिया जाता। यह कोई हॉरर कहानी नहीं, यह था एक धर्म का पवित्र अंतिम संस्कार। और सबसे खौफनाक बात, आज भी कुछ जगह यह प्रथा जिंदा है।